ठाक है। उफल्ला गर्मी ने तो बुरा हाल किया हुआ है, बल्कि गर्मी नहीं हवस ने तो बहुत बुरा हाल किया हुआ है। कल मैंने अपनी लाइफ की सबसे लंबी ओपीडी देखी है। मुझे नहीं आइडिया था कि इतने पेशेंट एक दिन में आ सकते हैं। शायद ईद के बाद पहला मंडा था तो इसलिए 143 सीरियसली 143 और मैं देख ही जाऊँ, पर्ची आई जाए, पेशेंट ख़त्म होने का नाम ही ना लें। एनीवेज, लेकिन मुझे मज़ा बहुत आया। मुझे इवन ब्रेक का ख्याल भी नहीं आया। मुझे मैसेज आया ग्रुप में दोस्तों का कि चलो मिलते हैं, कोई फ्री है। तो मैं कहा मैं 12 बजे आऊँगी। 12 साढ़े 12 हो गए, 1 बजे मुझे ख्याल आया कि ओहो जाना था मैंने तो, और मतलब इतना वर्कलोड था कि ब्रेक का ख्याल ही नहीं रहा। बट इट्स गुड, मुझे मज़ा आया कल बहुत ज़्यादा। बट यहाँ मुझे चाय की कमी बहुत महसूस हुई है, फिर भूख भी लग गई। हालांकि बैठे ही रहना होता है। फिर अब मैं आज चाय का सामान लेके आई हूँ अपने साथ, पानी की बोतल, कप, टी बैग्स वगैरह वगैरह। और भागते भागते आई हूँ टाइम पे चेक इन करने के लिए। फुल पसीना हुई हुई हूँ बस, और थोड़ी देर सांस लूँ, फिर देखते हैं पेशेंट आता है आज क्या सिनेरियो रहता है और किस तरह दिन गुजरता है। बीपी शुगर का मसला है पिछले हमल में? बस एक दफ़ा हुआ था बीपी हाई। बस दवाइयाँ तो नहीं ना खाई उसने लगातार? नहीं। अब कभी भी नहीं हुआ मेरा बीपी, हमेशा नॉर्मल ही रहता है। ये स्कैन कराने को कहा था? हाँ जी, डॉक्टर ने भी कहा था फातिमा को नीचे करवा दें। आखिर यही रिपोर्ट कराएंगे हम, ये कि ब्लड टेस्ट वगैरह? मैं ना फालसा बहुत ज़्यादा मुझे किसी ने कहा कि इस साल में फालसा नहीं खा सकती है। नहीं फालसा बाकी भी जितने फल हैं वो खाओ आप, फालसा भी दूसरी हो खा सकते? हाँ खा सकते, कोई मसला नहीं। बाकी भी खाओ, आम भी खा सकती हूँ, सब खा सकते फल खा सकते हो, सिर्फ पपाया और पाइनएप्पल इस तरह की चीज़ें नहीं खानी, बस बाकी सारे फल खा सकते। और जो है बादाम वो कितने खा सकते? पक्की बात है, और पॉजिटिव है? 100। चलो ये बात लाजमी मैम को याद करा देना, ठीक है? जब आती हैं, अभी ऑपरेशन करने गई हुई हैं, आएंगी तो वो देख लेंगे, सही है? कितना टाइम लगेगा मेरे लिए? आधा घंटा शायद, कह नहीं ना सकते कितना। चलो सही है स्कैन में से। हमल है जी, इसी पर्ची ले लीजिए। बैठ जाओ। तीनों ऑपरेशन हुए हैं पिछले? जी 2 दफ़ा ना मेरा बीपी हाई हुआ है। अभी कल रात को हाई जी, वैसे मेरा लो ही रहता है। अच्छा, तो कल रात को भी हाई हुआ था। कितना हाई? ऊपर का 140 था, और परसों भी 3 दिन पहले भी हाई था। तो मेडिसिन कुछ थी नहीं, 140 ही। 140 जी, शायद ये बीफ वगैरह खाने से, लेकिन मेरा क्या कभी खाने हाई से? बीफ गोश्त जो है, अच्छा, इस वजह से मेरा कभी हाई नहीं हुआ। लो ही रहता है बच्चों में जब भी हुआ। पिछले बच्चों में तो नहीं ऐसा मसला हुआ? नहीं, ये 20 दफ़ा हुआ है। एक मिनट, बस बीपी
के मसले से आएंगे अब आप? बीपी के मसले भी, और डॉक्टर ने कहा था 15 दिन बाद चेक करवा स्कैन लेना। कराना है ना जी। ये रिपोर्ट्स नहीं थी, CBC भी है साथ। सही है। बच्चे की हरकत महसूस हो रही है? सही है वो? जी। ठीक है, रिपोर्ट भी ठीक है। और ब्लड ग्रुप क्या है? ए पॉजिटिव नेगेटिव? ए। बाकी पूरे टाइम पे हुई है डिलीवरी है बच्चों की? जी। पूरे 40 हफ्तों पर या 90 में? जी। ऑपरेशन क्यों हुए हुए सारे? पहले बच्चा हो नहीं रहा था। नीचे नहीं आ रहा था? जी। ठीक। दर्दें लगी थी? ठीक है, अब वो आती हैं डॉक्टर उद्मा या फिर डॉक्टर वो तंजीला, तो उनको दिखाना। अच्छी डॉक्टर आलिया की बनी, वो सेक्शन करने गई आती है तो फिर बता देना। गाली की मेरी हाँ साथ वाले कमरे में थे उस चीज़ नहीं सर, उधर ही खिलाना ये था तो पहले उनको दिखाती रही है ना डॉक्टर वफा को। ये बात चलो आप इस वाले कमरे में चले आप जाएं, वाले कमरे में थे ये साथ वाले में चलो आप दिखा दूँ। दरवाजा बंद कर दें। ठीक है, इनके फॉलोइंग शादी को कितना अर्सा हो गया? शादी शादी नहीं हुई? है अभी। कोई बच्चा है पहले? तो पेशेंट को बता दो कि कोई रात हमल को नहीं हुआ इंजेक्शन पहले? है आपको, ज़ाया भी तो नहीं फिर हुआ? कल सुबह हम आपको डिस्चार्ज कर देंगे। आखिरी माहवारी कब आई है? वैसे जो है ना 29 जनवरी थी, ठीक बट है। अल्ट्रासाउंड के अकॉर्डिंग 29 फेब है। बनी नहीं सही तरीके से उसका हम क्या कर सकते हैं, वो तो कुदरत के तरफ से है ना कि वो चीज़ हड्डी है वो बंदी नहीं हुई, वो हड्डी खुली हुई है पीछे से सारा, यहाँ से वो हिस्सा में तो बाहर निकला। वालेकुम अस्सलाम। ये देखिए, क्या ये सारी लैब वगैरह अंदर ही आ गई भैया। जी मैम। ये सारा ये आज इसमें 2 मिनट बैठो बस। मेरे को खाना नहीं मिल रहा था आपसे। अच्छा, मैं बस ये पेशेंट ये 12 का स्कैन है। अच्छा ये नहीं हाल है बेटे जी इसका। कर चाहे अगर आप यहाँ किसी और पहले से का बाहर है, से यहाँ करवा पहले के का है। दोबारा से करना हो आपने, असल में हम वो ना और डिलीवरी discuss वाला यहाँ दोबारा से करवाना चाह रहे हैं अगर ना, आप ठीक है। फाइल वाला आप बनवाना चाह पाता रहे हैं। मोयर से स्कैन करा लें, ये मेरा लास्ट स्कैन 10 डेज पहले FMH से हुआ। करा लें। सबसे पहला स्कैन कौन सा? पहला आता स्कैन मोयर। इधर सबसे अगर पहले ये रिपोर्ट आती है तो फिर अगर वो 2-3 लोगों ने देख के फिर आपको ये रिपोर्ट बना कर दी तो इसमें कोई चेंज जी नहीं यही होगा। है। ये अगर उनको एक बंदे को शक लगा है तो दूसरे को ब्लड कंफर्म किया, तीसरे को ब्लड कंफर्म किया और फिर ये रिपोर्ट दी। दैट मींस वैसे आप क्या बता रही हैं कि आपकी क्या है माहवारी? 29 जनवरी। रिपोर्ट जनवरी, ठीक है। अगर आप अपनी सर्टिफिकेट करवाना चाहते हैं आप बात करवा लेंगे एक साथ और टेस्ट करवा के वापस आएंगे, ठीक है। बाकी ब्लीडिंग रोकने की भी दवाई दे देती है। और ये दिखाएगा इसके ऊपर डॉक्टर ने सारा लिखा, ये है शायद ये मैंने जब स्ट्रिक पे चेक किया था ना तो वो नहीं आ रहा था, तो मुझे 18 अप्रैल को पता चला, तब मैंने जब अल्ट्रासाउंड करवाया तो 8 वीक की प्रेगनेंसी थी। भाई आज का दिन तो बहुत ही बेकार गुजरा। आज मैं एक नई सीनियर के साथ बैठी थी क्योंकि रोटेट होना होता है आपने, ठीक है। और दूसरा ये कि बस पता नहीं बोरिंग था। कल के मुकाबले में आज का दिन बहुत स्वेर किस्म का बोरिंग था, मुझे मज़ा नहीं आया कोई भी। पर ये है शुक्र है आज ना मैं चाय का सामान ले आई थी अपने साथ, वो टी बैग, एक एवरीडे का सैशे रख लिया, पानी की बोतल रख ली और कप रख लिया। तो यहाँ पे मैंने आपा को कहा कि पानी गर्म कर दे मुझे और उसमें डाल दें। मैंने 2 टी बैग डाल के चाय पी है, आहा हा हा अच्छा सा आ गई है, ठीक है, सुकून है। अब मुझे कोई मसला नहीं था। भूख भी लगी थी, मैंने बिस्किट खा लिए, ये टेबल पड़े हुए थे मेरे पास। तो ये सीन है, आज तो दिन गुजर ही नहीं रहा भाई। कल मैंने बताया ना जैसे कि
कल मज़ा आया मुझे। ठीक है, आपके पास कुछ करने को हो ना तो वो सही रहता है। और दूसरा ये होता है कि आप जिसके साथ काम कर रहे हो या जिसके अंडर काम कर रहे हो वो आपसे मैच कर रहा है, कॉरेस्पॉन्ड कर रहा है, तो और आसानी हो जाती है। खैर एनीवेज, अभी 1 नहीं बजा, मैं इंतज़ार कर रही हूँ, बस अब घर जाना है मैंने। फल्लाई और गेंसा के दुपट्टे ना तो अगर आप एग्जामिन करना हो तो पेशेंट को तो ये मैस है मैस। पर अब मेरे सूट के साथ मसला ये था कि वो कुछ दूसरा कोई दुपट्टा लो तो वो शो ख़राब हो जाती थी, तो फिर मैं यही लेके आ गई आज। एनीवेज, और कल वेडनेसडे है ना, कल मेरी कॉल है, और कल मेरी पहली कॉल है जो होने वाली है अराउंड 32 24 प्लस 8 32 आवर्स वाली। हाँ, मतलब मैंने कल सुबह आना है 8 बजे और अगली सुबह 2 बजे जाना है, शाम दोपहर को। आई डोंट नो कैसे कैसे मेरा गुजारा होने वाला है, बट हाँ मुश्किल होने वाली है मुझे, तो मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। मैं जाके सो जाना, मैं नींद पूरी करके आऊँगी कल। और क्या यार, इतना सामान उठा के जाना पड़ता है। पहले होता था अच्छा बैग पैक पकड़ा, उसमें सब कुछ घुसा दिया, छतरी, बोतल, पानी की चीज़ें, जो कुछ भी चाहिए होता था। अब सिंस थोड़ी डॉक्टर लुक लाने के लिए मैं दूसरा हैंड बैग लाती, शोल्डर बैग लाती हूँ, उसमें चीज़ें पूरी नहीं आती। अपनी तरफ से तो मैंने टोट बैग मंगाया था, पर वो कुछ और ही आ गया, तो फिर मुझे एक और बैग उठा के लाना पड़ता है। बहुत ज़्यादा सामान है, टू मच स्टफ। तो मेरे मोबाइल की चार्जिंग, मोबाइल ने मुझे बहुत तंग किया है भाई। पता नहीं गवर्नमेंट का PTF हटाएगी इससे और मैं अपना सही वाला मोबाइल यूज़ कर सकूँगी।